नमस्कार दोस्तों, आज के इस सोल्यूशन में आपका स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, आज हम एक कस्टमर भाई के घर पे गए थे एक इन्वर्टर को रिपेयर करने के लिए। यहाँ पे लिवगार्ड कंपनी का एक इन्वर्टर था। इसमें एक अजीब सी प्रॉब्लम थी। जैसे ही हम इसको ऑन कर रहे थे तो इसमें से कड़कड़ की आवाज़ जो है आ रही थी। यहाँ पे ध्यान से सुनिए आप। यहाँ पे कुछ इस तरीके की आवाज़ जो है आ रही थी ऑन करने के बाद, और जैसे ही हम सेट को ऑफ़ करते थे तो जो आवाज़ है बंद हो जा रही थी। बैकअप मोड पे ये जो आवाज़ है आ रही थी, ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों इसको हमने देखा, यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे लूज कनेक्शन यहाँ पे नहीं था। यहाँ सब कुछ ठीक मिला हमें। तो हमें लगा कि जो इन्वर्टर है कस्टमर के घर पे नहीं हो पाएगा, तो इसको हम ले गए अपने वर्कशॉप पे। तब इसकी जो रिपेयरिंग है आप देखेंगे आगे। छोटी सी वीडियो है दोस्तों, केवल यहाँ पे 3.5 मिनट का वीडियो है, पूरा ज़रूर देखिएगा इसको। तो यहाँ पे हमने इसको सीडी मंगाया और इसमें हमने चेक भी किया। तो यहाँ पे हमें कुछ भी यहाँ पे दिखा नहीं, तो इसको हम अपने वर्कशॉप पे ले करके आए। यहाँ पे देखिए जो इसका आउटपुट है फ्लक्चुएट हो रहा है, और एम्पियर भी देखिए आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फ्लक्चुएट हो रहा है। तो कुछ इस तरीके की इसमें प्रॉब्लम थी। तो हमने पीसीबी में देखा तो एक जो प्रॉब्लम है हमें दिखी। यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे डस्ट है, और एक प्रॉब्लम हमें और दिखी यहाँ पे एसिड की मात्रा जो है गई थी। यहाँ पे इस लोकेशन पे जहाँ मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ, वहाँ देखिए इस लोकेशन पे यहाँ पे एसिड गया हुआ था। तो वहाँ पे एक 1 ओम का रेजिस्टेंस जो था वहाँ पे सड़ गया था। उसी वजह से जो प्रॉब्लम थी आ रही थी यहाँ पे। इसको हमने साफ़ करके उस रेजिस्टेंस को चेक कर दिया, मतलब चेंज कर दिया, और जो हमारी प्रॉब्लम थी ठीक हो गई थी। तो ये इसका वीडियो है। वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करिएगा, और जो हमारा चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों जो ये फॉल्ट है दोस्तों, ऐसा आता नहीं है बार बार, लेकिन दोस्तों ये जो फॉल्ट है अगर आता है तो काफ़ी ज़्यादा आपका दिमाग जो है चाट सकता है। तो इस तरीके से हमने इस सेट को सही किया है। अब देखिए इस सेट को हमने रिपेयर कर लिया है। अब हम इसकी जो है टेस्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए कोई भी इसमें जो आवाज़ है अब नहीं आ रही है यहाँ पे, और जो आउटपुट है वो भी हमारा फ्लक्चुएट नहीं हो रहा है, और एम्पियर भी जो है फ्लक्चुएट यहाँ पे नहीं हो रहे हैं। तो यही इस सेट में प्रॉब्लम थी। तो इस वीडियो में केवल इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर लाइक करिएगा, और जो हमारा चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इस तरह की जो वीडियो है हम हमेशा लाते रहते हैं। तो दोस्तों इसकी चार्जिंग भी जो है प्रॉपर हो रही है इस इन्वर्टर की, देख सकते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये सेट है ठीक हो चुका है।